दोस्तों देखो देखो, ये लड़का फैंटा कोल्ड ड्रिंक को लाकर उसमें मेंटोस कैंडी को डाल देता है। तभी ये लड़का बैठकर फैंटा कोल्ड ड्रिंक को देखने लगता है। तभी ये लड़की वीडियो देख उसे तुरंत रोक देती है और जल्दी से लड़के के पास भागकर आती है और उसे एक वीडियो दिखाने लगती है जिसमें दिखाया जा रहा होता है फैंटा कोल्ड ड्रिंक के अंदर टिश्यू पेपर को डालकर उसको थोड़ी देर घुमाएंगे तो टिश्यू पेपर में फैंटा का सारा कलर आ जाता है। मेरी तरह इन दोनों को भी इस वायरल वीडियो पर जरा भी यकीन नहीं होता और ये इसी चीज का पर्दाफाश करने के लिए जल्दी से ये लड़का एक जग में फैंटा को डाल देता है और टिश्यू पेपर को भी डाल देता है और फिर उसको मिक्स करने लगता है। पर क्या सच में वीडियो में दिखाएं अनुसार होगा? उसे देखने से पहले आप दूध और शराब में से क्या पीना पसंद करेंगे? दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। याद रहे ये काम सिर्फ वही करेगा जो दूध को पसंद करता है, कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूर रहें। जैसे ही ये लड़का थोड़ी देर मिक्स करने के बाद टिश्यू पेपर को देखता है तो सच में फैंटा का कलर टिश्यू पेपर में आ जाता है। मतलब गजब यार।